बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल है सबका? होप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र बिल्कुल ठीक। तो सर्दी आ चुकी है और सर्दी आते ही क्या होता है जी, हो जाती है खांसी और नज़ला ज़ुकाम, कफ़ एंड फ्लू। तो सबसे पहले मैंने यहाँ क्या लिया है ये चीज़ें मैं आपको दिखा देती हूँ और मैं ये कावा अपने बच्चों को देना स्टार्ट कर देती हूँ सर्दी के स्टार्ट में ही। तो यहाँ मैंने जो है सब्ज़ पुदीना लिया है, सब्ज़ इलायची ली है, सौंफ और अजवाइन ली है, साथ उसके दालचीनी का एक टुकड़ा लिया है। ठीक है, तो अब यहाँ हम क्या करेंगे, अगर हम 2 कप बना रहे हैं तो हम 3 कप पानी ले लेंगे। उसको हल्का गर्म करने के बाद ये सारी हर्ब्स हम पानी में डाल देंगे और इसको हम 5 मिनट बॉईल करेंगे। ठीक है, पूरे 5 मिनट आपने इसको बॉईल करना है कवर करके, इसका अच्छे से अर्क निकल जाए। उसके बाद हम इसमें शामिल कर रहे हैं चीनी। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तो आप चीनी को स्किप कर सकते हैं, हनी डाल सकते हैं। मेरे पास हनी नहीं थी, मैं शुगर डालने के बाद आपने 3 से 4 मिनट के लिए शुगर को अच्छे से पकाना है। और यहाँ मैंने ले ली है जी काली चाय, जो सिंपल चाय होती है, और सब्ज़ चाय। ठीक है, सब्ज़ पत्ती और काली पत्ती अच्छे से पकाने के बाद मैंने सब्ज़ चाय और जो काली पत्ती है वो बीच में ऐड करके 5 मिनट का दम दे दिया था। अब ये कावा बिल्कुल रेडी हो चुका है। यकीन जाने बहुत मज़े का होता है, बच्चे बड़े शौक से पीते हैं। तो ये आप रेगुलर बेस पे अपनी डाइट में शामिल कर लें। आपने दिन में किसी भी टाइम एक बार ये कावा पी लेना है और दैट्स इट। मेडिसिन से आप रहेंगे दूर और आपके बच्चे भी। तो वीडियो करते हैं ख़त्म। हो भी ये वीडियो अच्छी लगे, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर लें प्रेस, लाइक कर दें, इस वीडियो को शेयर कर दें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।